हेलो दोस्तों, MGR टेक्निकल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे पास फ़ैन है, सीलिंग फ़ैन, जिसको आज दोस्तों हम बिना बेरिंग बदले ही इसकी जो आवाज़ खचर खचर और पचर पचर की होती है और खट खट की होती है, उसको बिना बेरिंग बदले ही आज हम इसको इस समस्या को सुधारने वाले हैं या इसका सॉल्यूशन करने वाले हैं। दोस्तों, अक्सर हम इसमें कम ज्ञान होने के कारण बेरिंग बदल देते हैं और बेरिंग बदलने के बाद भी उस समस्या का समाधान नहीं होता, जिससे कि हमारी जो इसकी बीमारी है वो ज्यों की त्यों ही रहती है। असल बीमारी तक हम इसके नहीं पहुंच पाते। इसमें दोस्तों बिना सप्लाई दिए ये फैन सही चलता है, लेकिन जैसे ही सप्लाई दी जाती है उसमें खसर पसर की आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। इसका कारण दोस्तों बेरिंग नहीं होता, बेरिंग बिल्कुल ठीक होता है, लेकिन जो असली कारण होता है आज हम उसी को जानने वाले हैं। तो बने रहिए मेरी वीडियो में। चलिए दोस्तों, इसे खोल लेते हैं। सबसे पहले इसका कैपेसिटर कैप उतार लेते हैं। इसमें सिर्फ एक ही छोटा सा पेज प्रोवाइड होता है, टेस्टर की मदद से उसे खोल लेते हैं। यहाँ दोस्तों मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूँ। बहुत से भाई इसकी आवाज़ को सुनकर बेरिंग बदल देते हैं और समस्या जैसी थी वैसी की वैसी ही रहती है। कोई भी समस्या का समाधान नहीं होता है या कोई भी सॉल्यूशन नहीं होता है। इसका जो मेन कारण होता है वो दूसरा होता है, जिसको मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। और अगर सही तरीके से आपने इसको देख लिया और समझ लिया तो फिर आपके सामने ये समस्या बिल्कुल भी नहीं आने वाली। सबसे पहले दोस्तों इसके 3 बोल्ट हम खोल लेते हैं और उसके बाद बहुत से फैन में एक झिरी कटी हुई होती है, जिसकी वजह से हम तार आसानी से ऊपर को ले जाते हैं, लेकिन बहुत से फैन में सिर्फ एक छेद होता है, जो इसी होल के ज़रिए हम वायर को बाहर ऊपर की ओर निकालते हैं। इसमें थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन आसानी से निकल जाता है। ये देखिए दोस्तों, हमने स्टेटर इसका निकाल लिया है और ये देख रहे हैं बेरिंग बिल्कुल इसके ठीक ठाक दिखाई दे रहे हैं। बेरिंग में इसके कोई भी कहीं भी किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है। अब मैं आपको एक चीज़ इसमें दिखाने वाला हूँ, ज़रा गौर से देखिएगा। जो इसका मेन कारण होता है दोस्तों, वो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिसकी वजह से पंखा अक्सर खसर पसर की आवाज़, खटखट की आवाज़ करने लगता है। ये देखिए, मैं जूम करके से दिखा रहा हूँ। ये इसकी जो शीट होती है दोस्तों, ये बहुत ही लूज़ हो चुकी है, जिसमें बेरिंग बिल्कुल लूज़ हो चुका है, और जिसकी वजह से दोस्तों ये बेरिंग अपनी जगह पर रहता है, लेकिन इसकी शीट जो है वो घूमती रहती है, और जिसकी वजह से पंखा भी गर्म चलता है और कुछ देर के बाद चलने के बाद ये बंद भी हो जाता है, क्योंकि बेरिंग हमारा घूम नहीं रहा। फैन की जो शाफ्ट है वो ही स्टेटर के साथ घूम रही है, बेरिंग हमारा एक जगह रुका हुआ है। ये देखिए कितनी आसानी से दोस्तों ऊपर निकलकर हाथ से ही आ चुका है। इतनी आसानी से बेरिंग तभी निकलता है जब इसकी सीट लूज हो जाती है, नहीं तो आप कितना भी जोर लगाएं बेरिंग नहीं निकलता। चलिए, इसके लिए मैं कूलर का यूज़ करूँगा। बहुत से भाई जिनके पास कूलर नहीं है वो छेनी और हथौड़ी की मदद से भी बेरिंग को आसानी से निकाल सकते हैं।
और अगर कूलर पास में है तो फिर तो दोस्तों बड़ी ही आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं, लेकिन छेनी हथौड़े की सहायता से भी आप बड़ी ही आसानी से इसे निकाल सकते हैं। आने वाली वीडियो में किस तरह से छेनी हथौड़े से बेरिंग निकाला जाता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब चूँकि दोस्तों बेरिंग इसमें थोड़ा सा ही बाहर जो हमारी सही सीट है उसमें ही रुका हुआ है, अंदर से हमारा बेरिंग बाहर आ चुका है। क्योंकि सीट हमारी लूज थी इसलिए बड़े ही आसानी से हाथ के साथ में निकालने से ही बाहर आ गया था, लेकिन थोड़ी सीट बाहर टाइट है इसलिए कूलर की मदद से मैं इसको बाहर निकाल रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। वायर अगर बाहर आ जाए तो उसे अंदर कर लेना चाहिए ताकि हमारा वायर न कट पाए। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले से कपड़े से साफ कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं दोस्तों इसमें कितना सीट कटी हुई है। किसी मिस्त्री भाई ने पहले इसको बेरिंग बदल दिया था, लेकिन जो असली समस्या है, जो असली प्रॉब्लम है उसको नहीं कर पाया था और उसने बेरिंग इसमें नया डाल दिया था, जिसकी वजह से ये समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई थी। तो चलिए दोस्तों, इस तरह की अगर आपके पास टिकोड़ा है या रेती है तो उसे इस तरह से मारकर इस पर कट बना लेते हैं। जो इसकी सीट होती है वो दोस्तों ऊपर तो हमारी उठ जाती है। इस तरह से चारों तरफ घुमा कर दोस्तों इस पर मारते रहते हैं और पूरी गोलाई में इसको कट बना लेते हैं। बहुत से भाई इस तरह कट लगाकर सीधे ही बेरिंग डाल देते हैं, जो कि कुछ दिनों के बाद दोस्तों वो फिर सीट जैसी थी वैसी ही हो जाती है। लेकिन आज जिस तरह से मैं आपको बताने वाला हूँ उस तरह से बनाकर बिल्कुल ओरिजिनल सीट आप बना सकते हैं और ये जल्दी से कभी ख़राब नहीं होगी। तो कट मारने के बाद दोस्तों इस पर इस तरह से एलपी लगा लीजिए ताकि जो इसके कट हैं वो एलपी से भर जाएं और अच्छे से उंगली से भी इसे अंदर पहुंचा सकते हैं, नहीं तो आप इसे सुखा भी सकते हैं। इससे दोस्तों हमारी सीट कई सालों तक बरकरार रहेगी और जल्दी से ख़राब नहीं होगी। इस तरह से दोस्तों आपके पास भी अगर इस तरह से फैन आए तो इसी तरह से कट लगा लीजिए और उसमें एलपी भर दीजिए ताकि सीट हमारी बहुत ही बढ़िया तरीके से बन जाए। बेरिंग को साफ कर लेना होगा। इस तरह से बेरिंग को साफ कर लीजिए ताकि उसमें धूल ना पहुंचे। क्योंकि बेरिंग ये नया था इसलिए मैं इसमें ग्रीस नहीं भर रहा हूँ। अभी बिल्कुल बेहतरीन कंडीशन में बेरिंग है, किसी भी तरह का ग्रीस भरने की इसमें ज़रूरत नहीं है। लेकिन नीचे वाला बेरिंग थोड़ा मुझे मुलायम नहीं लग रहा, इसलिए मैं नीचे वाले बेरिंग में थोड़ा सा, जब पंखा खोल ही रखा है तो उसमें ग्रीस भी लगा लूँगा ताकि जल्दी से फिर किसी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो चलिए दोस्तों, ये बेरिंग हमारा हो चुका है। अब मैं नीचे वाले बेरिंग में थोड़ा सा ग्रीस लगा लूँगा ताकि ये भी थोड़ा नरम हो जाए और आसानी से चलता रहे और इसका जो
हो जाए, इसलिए इसमें मैं ग्रीस लगा रहा हूँ। चलिए मैं आपको अभी इसका हाउसिंग भी दिखाऊंगा, जो कि बहुत ज़्यादा लूज हुआ है। ये देखिए दोस्तों, इसमें जो इसकी हाउसिंग है वो भी कटी हुई है। कुछ इस तरह से देखिए दोस्तों, इनमें से बाहर निकालने पर बेरिंग बाहर आ जाता है। ये देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा टाइट बेरिंग होना चाहिए, जो कि कूलर या किसी बोल्ट वगैरह से निकाला जाता है। इतनी आसानी से ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। इसकी वजह से भी दोस्तों इसमें खसर की आवाज़ आती है। इसको भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर हमारा हाउसिंग कट जाता है तो बेरिंग उसमें लूज चलता है, जिसकी वजह से पंखा हमारा हीट होने लगता है। ये देखिए दोस्तों, इसमें एलपी लगाने के बाद अब ये इतना टाइट हो चुका है कि इसे बहुत जोर लगाकर बैठाया जाएगा। इससे पहले ये बिल्कुल लूज था और आसानी से बैठ रहा था। अब ये इतना टाइट हो चुका है दोस्तों कि इसे आप हथौड़ी की मदद से भी बैठाया जा सकता है, नहीं तो उससे पहले ऐसे ही हाथ से पूरे का पूरा अंदर पहुंच रहा था। अब इसी तरह दोस्तों इसकी बोल्ट, जो इसमें 3 बोल्ट होते हैं, उनको लगा लेना होगा और अच्छे से इसे टाइट कर लेना होगा। ये देखिए दोस्तों, मेरे तीनों बोल्ट टाइट हो चुके हैं और अब पंखा मेरा चलने के लिए तैयार हो चुका है। ये देख सकते हैं आप, इसमें बिल्कुल भी किसी भी तरह की आवाज़ नहीं रही है और पंखा बहुत ही बेहतरीन स्थिति में चल रहा है। किसी भी तरह की कोई आवाज़ इसमें अब नहीं रही। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए।